हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप सभी के लिए इम्यूनिटी बूस्टर डी लेकर के आई हूँ। इस समय ये हम सभी के लिए बेहद ज़रूरी है कि छोटे छोटे स्टेप्स को फॉलो करें, जिससे कि ये बुरा टाइम भी गुजर जाएगा। प्रिकॉशन के साथ ये इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा या टी जो कह लें, बेहद ज़रूरी है तो हम सभी के लिए। ये चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम लोगों को चाहिए, मैंने इसमें 1/2 लीटर वाटर लिया है काढ़ा के लिए, और चाहिए फ्रेश टर्मरिक। इसकी जगह पे आप ड्राई टर्मरिक भी यूज़ कर सकते हैं। तुलसी लीव्स, जिंजर, बे लीफ, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, शुगर या शुगर के जगह पे आप हनी भी यूज़ कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम लोग। पहले हम लोग पानी गर्म करेंगे। पानी गर्म हो गया है, इसमें हम लोग अदरक, हल्दी, बेली इसे बॉइल में देंगे और बाकी इसको हम लोग क्रश कर लेंगे। बॉइल हो गया है, अब इसे क्रश किए हुए लौंग, काली मिर्च और दालचीनी मिक्स कर देंगे और तुलसी लीव्स। इसको थोड़ी देर और बॉइल करेंगे। अब इसमें चाहे तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर, या फिर आप जब इसे छान लेंगे तब इसमें हनी ऐड कर लेंगे। 2 से 3 मिनट स्लो फ्लेम पे बॉईल करने के बाद इसे हम लोग छान लेंगे। चलिए अब दूसरा काढ़ा बता देते हैं। इसके लिए मैंने 1 कप पानी लिया है। ये पंचकोल पाउडर आता है, इसे हम लोग पानी पहले गर्म करने के बाद हाफ TSP पंचकोल पाउडर डाल करके इसे एक बॉयल आने देंगे। फिर इसे हम लोग हनी या शुगर डाल करके इसे कंज्यूम करेंगे। एक बॉयल आ चुका है, अब इसे हम लोग हटा करके इसे कप में छान लेंगे। चलिए अब तीसरी ड्रिंक बताते हैं। इसके लिए आपको चाहिए गिलोई क्वाथ। अगर फ्रेश गिलोई मिल जाता है तो उससे बेटर और कुछ हो ही नहीं सकता। ये मुझे फ्रेश तो नहीं मिला, बट ये क्वाथ आता है दिव्य का। तो इसको हम लोग पहले पानी बॉईल करेंगे। 1/2 लीटर पानी में 1 से 2 चम्मच गिलोई क्वाथ डालेंगे। ऐसे 1/2 लीटर को हम लोग को 250 ml बॉईल करके आधे करने हैं, बनाने हैं। इसे जब बॉईल हो जाएगा तो इसे हम लोग छान करके फिर इसको हाफ हाफ ग्लास, मैंने ये 2 लोगों के लिए बता रही हूँ, हाफ हाफ करके हाफ ग्लास करके आप इसे कंज्यूम करें सवेरे सवेरे। आज जो मैंने आप सभी के लिए 3 ड्रिंक शेयर किए हैं, प्लीज़ इसे अपने लाइफस्टाइल में, डेली रूटीन में शामिल करें। आप सभी के हेल्थ की कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।